सभी दोस्तों को मेरा सादर नमस्कार। मैं डॉक्टर अक्षय कुमार अग्रवाल। मैं नवीन नर्सिंग होम चांदपुर में कंसल्टेंट इमरजेंसी मेडिसिन प्रैक्टिस कर रहा हूँ। मैंने अपनी एमबीबीएस, एमडी, एमए, यूसीएमएस दिल्ली से करी है। एंड आज हमारा टॉपिक एक थोड़ा-सा आजकल के समय का, जैसे अब सीज़न चल रहा है, उसके हिसाब से है, खाँसी के ऊपर है। सो अम, मुझे लगता है कि आप लोगों को नहीं पता कि खाँसी होती क्या है, इसलिए मैं बताना चाह रहा हूँ। सो बेसिकली खाँसी क्या होती है कि जब हमारा ये जो लंग्स हैं, इसमें से एकदम तेज़ हवा निकलती है, बहुत कस के। वो क्यों निकलती है? जब भी कोई बॉडी, कोई भी चीज़, एलर्जन, कुछ भी, डस्ट, कुछ भी जाके उस वक़्त फँसता है हमारे श्वास नली के अंदर, तब ये ऐसा एक नेचुरल फिनोमेना है जिसमें ये ऐसा होता है। किसी-किसी केस में खाँसी इतनी ज़्यादा होती है कि ये हमारे एयरवे को इरिटेट कर देता है, थ्रोट्स को इरिटेट कर देता है, ट्यूब्स को इरिटेट कर देता है। एंड उसकी वजह से भी हमारा एक कुछ भी इरिटेंट है, कुछ भी चीज़, आप किसी रूम में गए, किसी ने बहुत ज़्यादा परफ्यूम यूज़ किया हुआ है या फिर पेंट हुआ है एकदम नया, तो आपको ना खाँसी आती है, क्योंकि वो इरिटेंट होता है जो कि हमारे नेज़ल एयरवेज़ को एंड सब चीज़ को इरिटेट करता है। तो ये जो नेचुरल मैकेनिज़्म है बॉडी का अपने आप को हील करने का, मतलब कफ जो है हमारे को हेल्प करता है। इफ़ वी आर कफिंग, अगर हम खाँसी कर रहे हैं तो हम अपनी अंदर से कुछ भी गलत जो अंदर गया है उसको बाहर निकाल रहे हैं। बेसिकली कफ ये होता है। सो कफ स्टार्ट होता है तो उसके कुछ फ़ेजेज़ होते हैं। आप लोगों ने कभी एक बैलून देखा है, गुब्बारा जिसको हम फुलाते हैं? सो क्या होता है कफ के अंदर कि हम, पहला होता है जैसे कि गुब्बारे को फुलाते हैं, तो ऐसे हमारे फेफड़ों के अंदर हवा भरती है, बहुत ज़्यादा हवा भरती है। और जब वो हवा भरती है, फिर हमारा एक ऑटोमैटिक मैकेनिज़्म होता है कि कफिंग, जो हमारी लैंग्वेज में इट्स लाइक हवा कस के बाहर आए और ग्लॉटिस बंद हो। ग्लॉटिस एक दरवाज़ा है, गेट है, वो बंद होता है, सो उसका रिस्पॉन्स है। सो ऐसी ग्लॉटिस एक वोकल कॉर्ड्स, हमारे गले के अंदर कॉर्ड्स होते हैं जो कि दरवाजे होते हैं, एयर गेट्स बोलते हैं इसको। सो क्या होता है दूसरा फेज़ में कि हमारा जो बैलून है उसका गेट्स बंद हो जाते हैं और हमारी जो हवा है, जो गुब्बारे में भरी है, वो उसके अंदर ट्रैप हो जाती है। और एकदम से फिर जो थर्ड फेज़ होता है, वो होता है बर्स्ट का। आपने छोटे बच्चों को देखा होगा, गुब्बारे में हवा फूली रहती है, उसको वो पंचर करते हैं तो बहुत धड़ाम की आवाज़ आती है। सो इन द सेम मैनर हमारे में कहीं और पंचर नहीं होता, वो जो गेट है वो खुल जाता है एकदम से। सो जब वो एकदम से खुलता है तो उसमें एक आवाज़ आती है कफ की, और वो अपने साथ-साथ जो इरिटेंट्स होते हैं, जो भी एक म्यूकस के साथ अटैच होके जो भी अंदर कुछ भी गया हुआ है, व्हिच इज़ नॉट फॉर आवर बॉडी, वो बाहर निकल जाता है। सो ये कफ की जो प्रेज़ेंटेशन है, खाँसी, किसी को आपने सुना होगा वो बोलता है मेरे को सूखी खाँसी आती है, मेरे को गीली खाँसी आती है। सो वाक़ई में मेडिकल लैंग्वेज में भी खाँसी की प्रेज़ेंटेशन सूखी खाँसी भी हो सकती है, गीली खाँसी भी हो सकती है। खाँसी कुछ समय की हो सकती है कि भैया 3 हफ़्ते से कम की खाँसी है। ऐसे भी हो सकती है कि जी खाँसी इसको 4 हफ़्ते से हो रही है। ऐसा भी हो सकता है कि 8 हफ़्ते से ज़्यादा खाँसी है। सो खाँसी को हम देखते हैं कि भई खाँसी गीली है, सूखी है, या खाँसी एक्यूट है, क्रोनिक है। और खाँसी की वजह भी बहुत हो सकती है, जैसे मैंने आपको बताया कि खाँसी ऐसे भी हो सकती है कि आप किसी घर में गए, घर में खाना बन रहा है, खाने में उसने छौंक लगाया, वो इरिटेट करा, आपकी नाक में गया, आपको खाँसी आ गई। तो इसका मतलब ये नहीं कि आपको वाक़ई में खाँसी है, आपको डॉक्टर के पास जाना है, दवाई खानी है, ऐसा ज़रूरी नहीं है। दैट्स अ नॉर्मल रिस्पॉन्स ऑफ द बॉडी, नॉर्मल रिस्पॉन्स। सो जैसे कि मैंने अभी बताया कि खाँसी ना के प्रकार, तो खाँसी जो है वो गीली खाँसी भी होती है। तो उसमें क्या होता है, गीली खाँसी के अंदर जब आप खाँसते हैं तो उसके साथ-साथ कुछ प्रोड्यूस होता है, बलगम उसको बोलते हैं हिंदी में, बलगम, और हमारी लैंग्वेज में उसको स्पूटम या फ्लेम बोलते हैं। सो बेसिकली एज़ ए ह्यूमन बीइंग, एज़ ए पेशेंट, वी प्रोड्यूस फ्लेम व्हेन वी कफ। जब हम खाँसी करेंगे तो उसमें फ्लेम प्रोड्यूस होगा, आपको लगेगा भई मुँह के अंदर फ्लेम आ रहा है, कफिंग हो रही है, बलगम बन रहा है, तो उसको वेट कफ बोलेंगे। अब वेट कफ
बहुत अच्छी बात है, बलगम बन रहा है, वेट का फ्लेम बन रहा है, तो आपका जो भी इरिटेंट है, वो उससे चिपक के बाहर निकल जाएगा, अंदर कुछ नहीं रहेगा। तो वो बेसिकली नेचुरल मैकेनिज़्म है हमारे बॉडी का, ये भी कुछ भी जो बैड प्रोडक्ट्स हैं, जो हार्मफुल चीज़ हैं, इरिटेंट्स हैं, उनको बाहर निकालने का। सो कफ जो है, वो जो वेट कफ है, वो हमें आजकल कॉमन कोल्ड चल रहा है, उसमें भी हो सकता है, फ्लूज़ में भी हो सकता है। एक चीज़ होती है, उसको बोलते हैं ब्रोंकाइटिस, मतलब हमारे अंदर जो श्वास नलियाँ हैं, उसके अंदर इन्फ्लेमेशन हो सकता है, निमोनिया बन सकता है, उसकी वजह से हो सकता है। जो लोग स्मोकिंग करते हैं, स्मोकर्स के अंदर इस टाइप का मिलता है कि भई एक सीओपीडी बीमारी होती है, क्रोनिक ऑब्स्ट्रक्टिव पल्मोनरी डिसीज़, उसके अंदर भी ऐसा होता है कि मॉर्निंग के समय उठता है पेशेंट और उसको बहुत ज़्यादा कफ निकलता है, वो आपसे बोलेगा भई सफ़ेद रंग का खाँसी होता है, सफ़ेद रंग का बलगम उसको आता है। कभी-कभी हार्ट फेलियर के पेशेंट्स होते हैं, उसमें भी कफ होता है, बट उसका जो कफ होता है, वो थोड़ा डिफरेंट होता है, फ्रॉथी और पिंक कलर फ्रॉथी स्पुटम होता है। सो वैसे तो मैंने आपको बताया कि भई वेट कफ क्या होता है, लेकिन एक सलाह ये है, जब भी वेट कफ हो, आप जाके अपने नज़दीकी डॉक्टर से ज़रूर मिलें, आपको बताएँ कि भई कैसा कफ आ रहा है, वो आपसे पूछेगा, कफ का प्रकार पूछेगा, रंग पूछेगा, किस रंग का आ रहा है, भई सफ़ेद है, ब्लू है, ग्रीन है, नॉट द ब्लू, ग्रीन है, व्हाइट है, येलो है या रेडिश है, तो पूछेगा, क्योंकि उसके हिसाब से ट्रीटमेंट करना है। ट्यूबरकुलोसिस टीबी के अंदर भी वही जो खाँसी होती है, वो गीली होती है। मोस्ट ऑफ द केसेज़, ये जो मैं बता रहा हूँ आपको, मोस्ट ऑफ द केसेज़ में बता रहा हूँ, कभी-कभी सूखी भी हो सकती है, उसके अलग चीज़ें हैं। सो ड्राई कफ क्या होता है? ड्राई कफ के अंदर कोई भी किसी प्रकार का फ्लेम प्रोड्यूस नहीं होता। सिर्फ़ एक इरिटेशन रहती है गले के अंदर, आपको इरिटेशन रहेगी, इरिटेशन हो रही है, खाँसी होती है, लेकिन सूखी-सूखी खाँसी होती है। सो उस सूखी खाँसियों की मोस्टली, जैसे सूखी खाँसी कब होगी? एलर्जी। पेंट वाले रूम में गए, कोई पोलन डस्ट से एलर्जी है, खाने में छौंक लगा उससे, तो उसमें एलर्जी में सूखी खाँसी होगी। अस्थमा वाले पेशेंट्स में सूखी खाँसी होती है, या फिर हमें अगर एसिड रिफ्लक्स हो रहा है, खाना खाते हैं भैया, खट्टी-खट्टी डकारें आ रही हैं, पेट के अंदर लेटते हैं, एसिड मुँह के अंदर आ रहा है, तो उसके अंदर सूखी खाँसी होती है। कुछ मेडिकेशंस हैं, जो बीपी की दवाइयाँ होती हैं, बहुत लोगों की चलती हैं, उसकी वजह से भी सूखी खाँसी आती है। जैसे कि उसमें बेसिकली अ, एस इन्हिबिटर्स होते हैं, कैप्टोप्रिल, लिस्नोप्रिल, सो इस टाइप की दवाई, रेमिप्रिल, ये होती हैं, कुछ-कुछ दवाइयाँ होती हैं जिसकी वजह से खाँसी आती है। या फिर रात में सोते हैं, ये जैसे जो पेशेंट्स होते हैं एलर्जी के, वो रात में सोते हैं, तो सोते वक़्त उनको पोस्ट नेज़ल नाक के पीछे से ड्रिप होता है, सो उसके बाद वो ऑटोमैटिक एक रिस्पॉन्स होता है, उसके अंदर भी सूखी खाँसी होती है। स्मोकर्स के अंदर ये सूखी खाँसी मिलती है, या फिर किसी को वोकल कॉर्ड्स की प्रॉब्लम होती है, उसमें सूखी खाँसी मिलती है। एक बीमारी होती है पर्टुसिस, बेसिकली बच्चों में मिलती है, उसमें वूपिंग कफ होता है। हिंदी में कुक्कुर खाँसी बोलते हैं, सुना होगा आप लोगों ने कुक्कुर खाँसी। इसमें वूपिंग कफ, जो हूँ, हूँ, इस टाइप की खाँसी। सिंपल सा है भैया, ड्राई कफ और वेट कफ में सिंपल है, वेट कफ जब भी होगा उसके अंदर एक फ्लेम प्रोड्यूस होगा, एक बलगम होगा ये, और ड्राई कफ के अंदर फ्लेम नहीं होगा, आप आपस में मतलब एक कर सकते हो, मालूम कर सकते हो। फिर क्लासिफ़िकेशन क्या होता है भई, हम कैसे क्लासिफ़ाई करेंगे पेशेंट, मतलब कि भैया कफ हमारा कैसा है? अगर कफ 3 हफ्ते से कम है, तो वो हमें एक्यूट कफ बोलेंगे कि वो एक्यूट कफ है। 3 हफ्ते से पहले भीतर-भीतर में वो कफ ठीक हो जाना चाहिए एकदम, वो एक्यूट है। सब एक्यूट एक होता है जो 3 से लेके 8 हफ्ते के बीच का खाँसी होती है, चाहे वो गीली हो, चाहे वो सूखी, इससे मतलब नहीं है, लेकिन ड्यूरेशन ये है। वो होता है सब एक्यूट, और क्रोनिक कफ जो कि 8 हफ्ते से ज़्यादा होती है खाँसी। सो जो एक्यूट कफ होते हैं, इसके जो कुछ-कुछ मुख्य कारण हैं, मैं बता देता हूँ आपको, जैसे कि कॉमन कोल्ड, सीज़नल कॉमन कोल्ड है, फ्लू है, या फिर अस्थमा हो गया, किसी पेशेंट को अस्थमा है, उसमें वो एक 3 हफ्ते तक की खाँसी रहेगी, जो ठीक हो जाएगी। या फिर कोई पेशेंट जो कि नॉर्मल है, उसको सेकंड, थर्ड हैंड स्मोक लग गया कहीं से, उसको भी एक एक्यूट कफ होगा जो 3 हफ्ते में ठीक हो जाएगा। बट एक चीज़ मैंने बताई है कि एक्यूट कफ के अंदर कुछ-कुछ रेड साइन्स होते हैं, मतलब रेड फ्लैग साइन्स होते हैं, जो हमें देखना है कि भई अगर ऐसा है तो हमें दिखाना चाहिए। अगर खाँसी के साथ-साथ हमें सूखी खाँसी है या गीली खाँसी है, कुछ भी है, लेकिन उसके साथ हमको
बलगम आ रहा है, बलगम के अंदर हमें लाल रंग का बलगम आ रहा है, तो हमें जाके डॉक्टर दिखाना चाहिए। बलगम हरे रंग का आ रहा है, पीले रंग का आ रहा है, तो डॉक्टर जाके मिलना चाहिए। खाँसी में गड़गड़ाहट है बहुत ज़्यादा, तो हमें डॉक्टर से जाके मिलना चाहिए। मैंने अभी बताया वूपिंग कफ, जिसमें एक ना कुकुर खाँसी हिंदी में बोलते हैं, जैसे कुत्ते का वूपिंग होती है, उस टाइप की होती है। तो इन दैट केस वी हैव टू मीट डॉक्टर, हमें डॉक्टर को जाके दिखाना है उसको। हमें ये नहीं सोचना कि भैया 3 हफ्ते तक खाँसी है, ठीक हो जाएगी, नहीं। अगर खाँसी के बलगम है, बलगम के अंदर कोई भी लाल रंग का कुछ है या फिर हरे रंग का कुछ है, तो जाके मिलना है। क्रोनिक कफ जो कि 8 हफ्ते से ज़्यादा होता है, वो क्रोनिक कफ होता है, और 8 हफ्ते से 3 हफ्ते से ज़्यादा और 8 हफ्ते से कम होता है, वो सब एक्यूट कफ होता है। तो क्रोनिक कफ में क्या होता है, नाक भरी रहेगी, स्टफ़ी नोज़ होगी, नाक बहेगी, इसमें ऐसा हो सकता है। पेशेंट ये बोल बोल सा आपको ऐसा फीलिंग हो सकती है कि कोई लिक्विड आपके नाक में पीछे की तरफ जा रहा है। आप बार-बार अपना गले को साफ करेंगे, इस टाइप से करेंगे, गले में खाँसी खाँसी रहेगी, खराश रहेगी, साँस के अंदर सीटी बजने की आवाज़ आ सकती है, साँस फूल सकती है, सोर थ्रोट, मुँह का टेस्ट भी थोड़ा चेंज हो जाता है, हार्ड बन रहता है। सो ये सब ना क्रोनिक कफ के रहते हैं। क्रोनिक कफ वाला पेशेंट कभी-कभी बोलेगा कि भई नींद-वींद भी नहीं आ रही है ठीक से, तो उसको मतलब नींद का भी उसका इश्यू रहेगा। अब इसका एक चीज़ और है कि भई हमें कैसे पता चले कि बैक्टीरियल है कि वायरल है, क्या है? आजकल इस पे बहुत वो रहता है कि भैया वायरल है, वायरल फ़ीवर हो गया, बैक्टीरियल फ़ीवर हो कैसे चले पता? सो एक्चुअली क्या है कि कफ के कॉजेज़ होने के लिए, कफ किसी को खाँसी है या तो खाँसी मैंने बताया कि भई ऐसे ही हो गया, या तो वायरल खाँसी है या बैक्टीरियल खाँसी है। सो मैं बताता हूँ आपको कि बैक्टीरिया अभी आजकल एक कोरोना वायरस फिर से वापस आ गया है। सो कोरोना वायरस भी एक वायरस है एक प्रकार का, तो उसके बारे में पता चलेगा कि आखिरकार ये है क्या? बैक्टीरिया क्या है कि बैक्टीरिया एक छोटे-छोटे से ऑर्गेनिज़्म होते हैं, सिंगल लेयर्ड, सिंगल सेल्ड ऑर्गेनिज़्म होते हैं। वो जाते हैं हमारे अंदर जाते हैं और हमारे अंदर रहते हैं, और उसके कुछ बैक्टीरिया तो हमारी स्किन पे भी रहते हैं, जो कि नॉर्मल होता है। मतलब दे आर गुड बैक्टीरियाज़। आपने सुना होगा टर्म कि पेट के अंदर भी कुछ गुड बैक्टीरियाज़ होते हैं, जो कि हमारी पाचन शक्ति को इम्प्रूव करते हैं। लेकिन कुछ-कुछ बैक्टीरिया होते हैं, जो कि हार्मफुल होते हैं, जैसे कि उसके बहुत सारे नाम हैं। जो कि स्ट्रेप थ्रोट बोल देते हैं, स्ट्रेप्टोकोकस निमोनिया होते हैं, उसकी वजह से हमको यूरिनरी इन्फेक्शंस हो सकते हैं, बैक्टीरियल निमोनिया हो सकता है। तो ये क्या करते हैं कि भई बैक्टीरिया हमारे अंदर गए, हमारे अंदर मल्टीप्लाई हुए, अंदर वो उन्हें पैदावार बढ़ाई ज़्यादा हो गए और हमारे अंदर इन्फेक्शन कर दिया। वायरस क्या होते हैं? वायरस दे आर डिफरेंट होते हैं। वो मतलब एक को सिंगल आरएनए और डीएनए टाइप्स के होते हैं, जेनेटिक मटेरियल होता है, वो खुद सर्वाइव नहीं कर सकते, वो हमारी बॉडी में घुसते हैं, एक सेल को अपना होस्ट बनाते हैं, उसके अंदर सर्वाइव करते हैं, उसको मार देते हैं और फिर वो अपना पैथोजन बनाते हैं। सो जो वायरल खाँसी है, उसके अंदर आपको बेसिकली क्या है कि भैया एंटी वायरल मेडिकेशंस देनी पड़ेंगी, एंटीबायोटिक कुछ काम नहीं करेंगी। अब हम कैसे डिस्टिंग्विश कर रहे हैं कि भई सिम्पटम्स के बेसिस पे कि ये वायरल है या बैक्टीरियल है? देखो, ये जो चीज़ मैं बता रहा हूँ, ये 100% नहीं है, बट इन मोस्ट ऑफ द केसेज़ ऐसा हो जाता है। कॉमन सिम्पटम्स होते हैं कोल्ड, फटीग, फीवर, सोर थ्रोट, ये तो दोनों में होता है। लेकिन बैक्टीरियल के अंदर क्या होता है कि बैक्टीरियल इन्फेक्शन जल्दी पेशेंट को पकड़ेगा और बहुत समय तक रहेगा। इसके अंदर हाई फ़ीवर आता है, फ़ीवर 102, 103, 104 जाएगा। गले के अंदर हमारे टॉन्सिल्स होते हैं, इस पे पैचेज़ मिल सकते हैं अगर देखेंगे। जो म्यूकस का कलर है वो येलो या ग्रीन मिलेगा, मैंने पहले ही बताया आपको। और बैक्टीरियल इन्फेक्शन समय के साथ और ख़राब होगा, अगर इसको आप ट्रीट नहीं करोगे तो ये बहुत जल्दी बड़ी बीमारी बन जाएगी। लेकिन वायरल इन्फेक्शन जो होता है वो इतना माइल्ड, मतलब इतना सीवियर नहीं होता, माइल्ड होता है। यूजुअली केसेज़ में खुद ही ठीक हो जाता है, सेल्फ रिकरिंग होता है, और इसमें एंटीबायोटिक की आवश्यकता नहीं पड़ती। लेकिन इसमें एंटीबायोटिक तब दी जाती है जब वायरल इन्फेक्शन की वजह से हमारी बॉडी कमज़ोर हो जाती है और जो बैक्टीरियाज़ हम पे अटैक कर देते हैं। तो सेकेंडरी बैक्टीरिया जो दूसरी बैक्टीरियल इन्फेक्शंस को रोकने के लिए इसमें एंटीबायोटिक दी जाती है। अदरवाइज़ अगर सिर्फ़ वायरल है, तो वायरल के अंदर एंटीबायोटिक की आवश्यकता पड़ती नहीं है जनरली। सो रिस्क फैक्टर्स क्या होते हैं कफ के? जैसे कि हमारे को अगर कोई अपर रेस्पिरेटरी इन्फेक्शन है, कोल्ड है, फ्लू है, एलर्जी है, स्मोकिंग करते हैं या हवा में पॉल्यूशन है,
या आप पॉल्यूटेड एयर में ब्रीदिंग कर रहे हैं, उसमें डस्ट है, स्मोक है, तो हमें ये सब हो सकता है। अगर आपको अस्थमा है, सीओपीडी है, कुछ है, तो आपको कफ हो सकता है। सो बेसिकली हमें इसमें और ये ध्यान देना है कि अगर बच्चों के अंदर खांसी बहुत लंबे समय से है और खांसी के साथ साथ उनको सीटी की आवाज़ आपको आ रही है, तो वो एक ट्रबलसम है और उसमें जाके आप डॉक्टर से मिलिए। और कोशिश करिए आप अपने आसपास कोई भी ऐसा इरिटेंट ना हो जिससे कि आपके श्वास नली को इरिटेशन हो, जैसे कि सेकंड थर्ड हैंड स्मोक। सेकंड हैंड स्मोक क्या होता है कि अगर आप एक रूम में बैठे हैं, उसमें एक व्यक्ति स्मोक कर रहा है, तो दैट इज सेकंड हैंड, उसको सेकंड हैंड बोल। थर्ड हैंड क्या है, आप एक स्ट्रीट पे वॉक कर रहे हैं, वहाँ पे कोई और स्मोक कर रहा है, वो थर्ड हैंड स्मोक होता है। सो इस टाइप का कुछ ना हो। ज़्यादा ठंडी सर्दी हवा में नहीं रहना, ज़्यादा स्पाइसी फूड नहीं खाना। स्पाइसी फूड खाएंगे तो आपको रिफ्लेक्स होगा, जिसकी वजह से खांसी आ सकती है। सो दोस्तों, ये था खांसी के बारे में थोड़ा सा। और खांसी जब भी हमें आती है, ये हमें ये सिग्नल देती है कि भाई बॉडी के अंदर कुछ ऐसी चीज़ है, कोई अनयूजुअल चीज़ घुसी है जो उसको हमें बॉडी बाहर निकाल रही है। तो खांसी एक, वैसे तो देखा जाए, एक गुड मैकेनिज्म है, बट इसको हमें देखना चाहिए कि इसको हमें ध्यान रखना चाहिए कि बार बार क्यों हो रहा है। तो आज के लिए दोस्तों इतना, धन्यवाद। आई होप आप सब लोग खुश रहें, आबाद रहें और स्वस्थ रहें। थैंक यू।